Hello guys, this is your boy Ride Hard and you're watching to Ride Hard Tube. सो गाइस, आज हम आपके लिए लेके आए एक बहुत ही फ़न एक्सपेरिमेंट जो आप अपनी किसी भी बाइक में कर सकते हैं। बाइक हो या कार हो, किसी भी व्हीकल में कर सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, छोटा सा पीस ये है टर्बो व्हिसल। ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगी किसी भी साइट पे अराउंड 250 या फिर 300 रुपीज़ की। तो करना क्या होता है कि इसको हम आप अपनी बाइक के एग्जॉस्ट में लगा के निंजा H2R जैसा साउंड एकदम निकलवा सकते हैं। तो मैं आपको अब सैम्पल टेस्ट दिखाता हूँ कि कैसा आवाज़ आता है। तो गाइस, अब हम चेक करेंगे कि कैसी आवाज़ आती है। वहाँ पे उन्होंने टर्बो व्हिसल लगाई, बाइक को क्रैंक करा। तो गाइस, अब हम अपनी पल्सर में लगा के देखेंगे कैसी आवाज़ आती है। तो गाइस, आपने देखा काफ़ी ही फ़नी सी आवाज़ आ रही है। तो गाइस, बाइक में तो ये लग नहीं सकती है, बट आप अपने फ़न के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कुछ जुगाड़ वगैरह कर पाएँ तो बाइक में लग सकती है, बट मैं प्रेफर नहीं करूँगा कि आप ये बाइक में लगाएं, क्योंकि इससे बाइक में जो एग्जॉस्ट है वो उसमें बैक प्रेशर जाएगा और कार्बन जमता जाएगा, जिससे आपके पिस्टन को भी हार्म होगा। तो गाइस, जस्ट फॉर फन ये एक्सपेरिमेंट करा है। तो आप कार में तो लगा सकते हैं, उसका मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊँगा। सो गाइस, अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना एंड कमेंट करना कि कैसी लगी वीडियो। And thanks for watching. Stay tuned and peace.